दोस्तों बाबे जूरे वाला 480 आ गया 7वें नंबर ते बाबे जू दोस्तों पहला चक्कर चालू हो गया। दोस्तों ये पहला चक्कर ही अजे आ रहा है तो देखो भी हम पहला चक्कर कितनी या कितने मिनटों करता है और दूसरे चक्कर से की करता है थोड़ा वो भी मुकम्मल चेक करो जी। बाबा जूरा भी उतने वजन का है ट्रैक्टर भी उतने वजन का है, वजन दुआन के रल के डबल ही हो जाते हैं। इस सकती अब थले लग गई है। जूरे ने दोस्तों दूसरा गेयर ला दिया, दूसरा चक्कर से दूसरा गेयर है लेकिन ये कामयाब कोई नहीं होना। गेयर बाबे जूरे को पहले ही करना पड़ा। हो गया पहला बाबे जूरे ने ला के देखा शायद गड्डी का इंजन काट जाए लेकिन नहीं काट सकता। दोस्तों दूसरा चक्कर आ रहा है तो दूसरा चक्कर थोड़ा कहने 7वां ट्रैक्टर है। दूसरा चक्कर है जी, चेक कर लो बहुत धुआं मारता था। बाबा जूरा भी गेर की कोशिश करता है, बाबा जूरा भी गेर कटता ही। चार मिनट 16 सेकेंड